बारिश के मौसम में इम्यूनिटी टाइट रखनी हो तो ये 30 सेकंड शॉट बना लो रूटीन का पार्ट। बार बार हो रहा गला खराब या सर्दी जुकाम को भी कंट्रोल कर देगा। इस इम्यूनिटी शॉट को हर सुबह एम्प्टी स्टमक या रात को सोने से पहले ले लो। सबसे पहले जिंजर को ग्रेट करके उसका जूस निकाल लिया। अब ग्लास में लिया 3/4 टीस्पून जिंजर जूस, 1 टेबल स्पून लेमन जूस एंड थोड़ा सा वार्म वाटर, pinch of black pepper and 1 teaspoon honey. Stir well and drink as a shot. आप भी ट्राई करो और कमेंट में बताना शॉट पहले स्पाइसी लगा या इफेक्टिव।